बरगढ़ पुलिस को बड़ सफलता 700 अधिक कप सिरप बोतल जबत होती। भुवनेश्वर बरगढ़ अभिमुखे आसुवा गाड़ी में शह शह बोतल कप सिरप। खबर पाई गाड़ी को जबत कर बरगढ़ टाउन थाना पुलिस। बरगढ़ एसपी नेतृत्व में गठन कर एक स्वतंत्र टीम कौन सूत्रु खबर पाई जगी रही एक निर्दिष्ट स्थान में। यापर भुवनेश्वर बरगढ़ को कप सिरप पहुंचा बेले ठीक समय अभियुक्त को धरी बरगढ़ पुलिस। घटना 5100 टंका नगद जबत होता बेले 2टी स्कूटी 2टी मोबाइल फोन सह 4 जन को बरगढ़ पुलिस गिरफ्त कर पछाड़े गोटे रेड कले से दीटा गाड़ी धरले बाइक धरले 720 पैकेट धराई कोरेक्स आ 5100 टंका दीटा एक्टिवा जो गोटे हीरो होंडा एक्टिवा आ गोटे सुजुकी आसेस एमाने दीर्घ दिन है मुझे बंद करते एवं पुणी भुवनेश्वर आसी जस्ट लैंड कर धराई धरा पड़ा कोरेक्स मूल्य पाखापाखि 4 लाख टका हम। अच्छा मझे सप्ताह भितर किसी आम इरिटेटिंग क्राइम होता चिंता होता से रबरी केस कर टाउन 5 लोक बांधी रबरी केस रुराल बांधी रबरी केस 2टा बांधी फड़ा कर। अच्छा सदर थाना गंजेई धरा पड़ी 2 जन आरेस्ट फड़ा कर। बर्तमान कोरेक्स गंजेई आउ जो इरिटेटिंग क्राइम चिंता ही चली आम 3टा टीम फर्मेशन कर दुनिया जगह से जगी अच्छा। बरगढ़ पुलिस को बड़ सफलता 700 अधिक कप सिरप बोतल जबत। बरगढ़ टाउन थाना आज पुणी थे निशा कारबार करुवा व्यक्ति चढ़ाऊ होईछि। भुवनेश्वर बरगढ़ अभिमुखे आसुवा शह शह बोतल कप सिरप को जबत करिबारे सफल होईछि बरगढ़ टाउन थाना पुलिस। बरगढ़ पुलिस को बड़ सफलता 700 अधिक कप सिरप बोतल जबत होईछि। भुवनेश्वर बरगढ़ अभिमुखे आसुवा गाड़ी में शह शह बोतल कप सिरप। खबर पाई गाड़ी को जबत कर बरगढ़ टाउन थाना पुलिस। बरगढ़ एसपी नेतृत्व में गठन कर एक स्वतंत्र टीम कौन सूत्रु खबर पाई जगी रही एक निर्दिष्ट स्थान में। यापर भुवनेश्वर बरगढ़ को कप सिरप पहुंचा बेले ठीक समय अभियुक्त को धरी बरगढ़ पुलिस। घटना 5100 टंका नगद जबत होता बेले 2टी स्कूटी 2टी मोबाइल फोन सह 4 जन को बरगढ़ पुलिस गिरफ्त कर। पछाड़े गोटे रेड कले से दीटा गाड़ी धरले बाइक धरले 720 पैकेट धराई कोरेक्स आ 5100 टंका दीटा एक्टिवा जो गोटे हीरो होंडा एक्टिवा आ गोटे सुजुकी आसेस एमाने दीर्घ दिन है मुझे बंद करते एवं पुणी भुवनेश्वर आसी जस्ट लैंड कर धराई धरा पड़ा कोरेक्स मूल्य पाखापाखि 4 लाख टका हम। अच्छा मझे सप्ताह भितर किसी आम इरिटेटिंग क्राइम होता चिंता होता से रबरी केस कर टाउन 5 लोक बांधी रबरी केस रुराल बांधी रबरी केस 2टा बांधी फड़ा कर। अच्छा सदर थाना गंजेई धरा पड़ी 2 जन आरेस्ट फड़ा कर। बर्तमान कोरेक्स गंजेई आउ जो इरिटेटिंग क्राइम चिंता ही चली आम 3टा टीम फर्मेशन कर दुनिया जगह से जगी अच्छा। बरगढ़ पुलिस को बड़ सफलता 700 अधिक कप सिरप बोतल जबत। बरगढ़ टाउन थाना आज पुणी थे निशा कारबार करुवा व्यक्ति चढ़ाऊ होईछि। भुवनेश्वर बरगढ़ अभिमुखे आसुवा शह शह बोतल कप सिरप को जबत करिबारे सफल होईछि बरगढ़ टाउन थाना पुलिस।